ये साली बिल्ली अपने घर में मिट्टी में खेल रही होती है और पूरी तरह मिट्टी से लथपथ हो जाती है। ये देखकर उसके पापा जोर से चिल्लाते हैं और जब वे बाहर जाकर देखते हैं तो पाते हैं कि बिल्ली ने तो एक बहुत बड़ा गड्ढा खोद दिया है। ये देखकर वे और जोर से चिल्लाने लगते हैं। वे जल्दी से बिल्ली को गड्ढे से बाहर निकालते हैं और घर के अंदर ले जाकर नहलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब तक बिल्ली पूरे घर में कीचड़ फैला चुकी होती है। ये देखकर उसके पापा फिर से चिल्लाते हैं और बिल्ली को बाथटब में छोड़कर खुद घर की सफाई में लग जाते हैं। लेकिन तभी बिल्ली बाथटब में खेलते खेलते पानी का पाइप तोड़ देती है, जिससे पूरे घर में पानी भर जाता है। रुक जा बेटे, मैं बजरंगबली। जो इस बार एग्जाम में पास होना चाहता है वह इस वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, जाते जाते कमेंट में अपना नाम लिखना न भूले पास होने के लिए। दोनों पानी में